मरियम, मेरी रिकॉर्डिंग भी चल रही थी काफी देर से, तो वो आप एडिट कर लेती ना वीडियो और इसपे करने से पहले, पोस्ट करने से पहले स्टूडेंट को? जी सर, ऑलराइट, तो ठीक है। बाहर ये कि आपकी इंटरनेट में थोड़ा मसला आता रहता है, अगर हो सके तो रिकॉर्डिंग हमारे से भी कलेक्ट कर सकती हैं आप। आपने एक दफा वो रिकॉर्डिंग चेक कर लिया करें, और अगर उसमें कोई साउंड का इश्यू हो तो ये हमारे से तो लोकल सेव होता है ना, तो ये तो बेस्ट क्वालिटी वीडियो बनती है यहाँ पे। ठीक है। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट टुडेज लेक्चर। एंड सो वी विल टॉक अबाउट मॉडेम्स टुडे। मॉडेम स्टैंड्स फॉर मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर। So, यार ये एक मार्कर नहीं आ देना, ये जरा खुश्क हो गया, सरफराज पड़े होंगे यहाँ पे। तो मॉडम स्टैंड फॉर मॉडम मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर। So, the last few lectures we talked about how we can convert serial data for communication, including all the components in it. For example, framing or stop start bit for serial port RS-232, and for synchronous how to convert this. So basically what you have is a digital stream of data. So you have a digital stream of data, and ये सुना यार सरफराज, ये कोई डिलीवरी आई होगी लैब के बाले, तो ये जरा ले लेना उससे, यार बाहर आया होगा बंदा। तो इसमें ये है कि आप यू हैव अ बिट स्ट्रीम ऑफ डेटा, अब 101110000, तो समवन थॉट द व्हाई नॉट वो यू सेंड दिस ओवर द टेलीफोन। To send this on the telephone, the problem was that telephone wouldn't accept zeros and ones and zeros and ones. 0+5, 0+5. Telephones were designed for voice communication, most probably speech communication, and speech was found to be human speech was basically band limited to 4 kilohertz band limited. Four kilohertz. And so this bit stream would was that didn't have this frequency range. So anything you connect this bit stream to telephone line to want transmit. So then someone thought okay, maybe we can convert this bit stream into something that is in this frequency range. So that's where the idea of the modem, that's when the idea of the modem was born.
And that was that, why not convert these ones and zeros into some audible range frequencies? So that's how it went. So one was assigned a frequency of say, वैसे तो 980 है और दूसरी होती है प्लस 200, तो 1180 या समथिंग लाइक दैट. लेकिन मैं आपकी आसानी के लिए मैं कहता हूँ फर्ज करेंगे 100,000 हर्ट्ज. एंड जीरो वाज असाइंड 1200 हर्ट्ज. सो व्हेनेवर वन वाज टू बी सेंड दे वुड सेंड 1000 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी. And that fell in this frequency range. So there was absolutely no problem in sending this frequency. Then zero was to be sent. It was sent as a 1200 hertz frequency. So basically, you have two oscillators, one for 1 kilohertz oscillator. One was 1.2 kilohertz for oscillator. And the transmission was switched between these and this. And the control came from this binary control 0. 0 means transmit 1 kilohertz, 1 means transmit 1.2 kilohertz. So this control was basically the bit stream. This bit stream would control this. This would be transmitted on this telephone line. So that really meant that we needed a circuit that would switch these frequencies, and that's what they called modem. Sir, ये दोबारा बता दें कि 4 kilohertz band limited के बाद जो आपने दो values लिखी हैं इनमें क्या होता था? Modem हम telephone line पर typically जो design थी copper wire के ऊपर घर में आपके copper wire याद है आती होती थी इस जमाने में PTCL की copper wire आती होती थी जिसमें दो lines होती थी. याद है आपको या नहीं? यस सर. तो ये कॉपर वायर बस सो दैट वुड गो टू द एक्सचेंज. और एक्सचेंज वाज डिजाइन्ड के जो आपकी ह्यूमन स्पीच है, ह्यूमन स्पीच, कि ये इसको डिजाइन किया हुआ था इस तरह से कि ये 4 kilohertz तक जाती है. आप जब बोलते हैं तो आपकी आपकी आवाज जो आप निकालते हैं जाहिर है वो एक ऑडियो साउंड होती है जो फ्रीक्वेंसीज पे के ऊपर कंसिस्ट करती है. सो द मैक्सिमम ह्यूमन स्पीच वाज 4 kilohertz. इंस्ट्रूमेंट या म्यूजिक जो है वो दैट कैन बी हायर देन दैट, दैट कुड गो अप टू 20 kilohertz. बट जो ह्यूमन आप द स्पीच जिसे कहते हैं दैट वाज 4 kilohertz. इससे ज्यादा भी आवाज में आप नहीं बोल सकते. सो 4 kilohertz की फ्रीक्वेंसी में से अब उन्होंने कहा कि ये जो बिट स्ट्रीम है वन देन जीरो देन, ये क्या होते हैं? जीरो प्लस फाइव, जीरो प्लस फाइव, जीरो प्लस फाइव. ये जो है ना टेलीफोन की लाइन के साथ आप नहीं लगा सकते. टेलीफोन की लाइन जो है आपके घर में जो आती थी उसकी दो इनपुट्स होती थी. एक को कहते थे रिंग, आई डोंट नो व्हाई. एक को कहते थे टिप, आई डोंट नो व्हाई. रिंग एंड टिप. सो टू इनपुट्स विल बी सेंट, रिंग एंड टिप. ये वाला कनेक्शन था तो आपके घर में ही आता था. इसी में ही जो है वो आपकी आवाज जाती भी थी और इसी पे दूसरी एंड से आवाज वापस भी आती थी. इट वाज अ फुल डुप्लेक्स काइंड ऑफ थिंग. तो अब ये कि जब इन्होंने ये जीरोस एंड वन्स भेजने थे, ये थे जीरो वोल्ट,
और प्लस 5 वोल्ट, तो वो इस इन तारों के साथ आप कनेक्ट करके भेजेंगे तो कुछ भी नहीं जाएगा, क्योंकि ये देवर डिजाइंड फॉर दिस काइंड ऑफ फ्रीक्वेंसी के। डीसी तो आप कभी भेजते नहीं, जब आप बोलते हैं यू डोंट सेंड अ डीसी वोल्टेज। सो दिस वाज़ अ बैंड लिमिटेशन ऑफ अ ह्यूमन वॉइस। इसके अंदर अंदर ही रहते हैं जब यू आर टॉकिंग। एंड टेलीफोन सिस्टम वर डिजाइन टू एक्सेप्ट दिस फ्रीक्वेंसी रेंज फॉर टेलीफोन, क्योंकि इससे हम इंसान इस पे बोलता है। तो अब ये कि ये 0 1 जब सेंड करने थे, उन्होंने कहा कि क्यों ना फिर इनको हम कुछ फ्रीक्वेंसी असाइन कर दें, सो दैट दे ट्रांसलेट इनटू समथिंग दैट कैन बी सेंट ओवर द टेलीफोन। सो दे ट्रांसलेटेड 1 to 1000 हर्ट्ज एंड 0 to 1200 हर्ट्ज। अब ये वाली फ्रीक्वेंसी जो थी ना, दे कैन बी सेंड टू ओवर द टेलीफोन। तो अगर 1 सेंड करना था तो ये वाली फ्रीक्वेंसी भेज देते 1.2 किलोहर्ट्ज, 0 भेजना था तो स्लो फ्रीक्वेंसी भेजते थे 1 किलोहर्ट्ज। मैं थोड़ा एग्जेजरेट कर रहा हूँ, 1 किलोहर्ट्ज में 1.2 में शायद इतना फर्क नहीं है, लेकिन मैंने थोड़ा सा एग्जेजरेट कर दिया यहाँ पे। फिर 1 भेजना है इस तरह से, फिर इस तरह से, और अगर 0 ही भेजने हैं तो लो फ्रीक्वेंसी का सिग्नल भेजते थे, और जब 1 भेजना था तो हाई फ्रीक्वेंसी। उल्टा तो नहीं कर रहे? क्यों उल्टा कर रहा हूँ? कोई मसला नहीं है, मतलब चले कोई नहीं, 1 या 0 ऐसी क्या बात है, मतलब कोई एक थी जिसको वो 1 साइन होता था, किसी को 0, तो इसको चले 0 कर लेते हैं, इसको 1 कर लेते हैं, इसको 0 तो कर ले 1 1 1। एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है वैसे, लेकिन दस पेडागोलॉजिकल रीजन के लिए मैं इस तरह से कुछ बना रहा हूँ आपके सामने। द एग्जैक्ट डॉक्यूमेंटेशन आई डोंट रिमेम्बर। सो दिस वाज 0 1 इस तरह से। और रिसीवर पे क्या करते थे? रिसीवर, ये अब टेलीफोन लाइन जो है, ये तो आपके पास पूरा बबल आ गया ना, क्लाउड आ गया, दुनिया का क्लाउड, क्लाउड ऑफ PSTN। पूरी दुनिया के टेलीफोन आपस में कनेक्टेड थे, यहां से रिसीवर एंड को भी एक कनेक्शन मिलता था। तो रिसीवर एंड पे ये वही होता था, क्या होता था इसका उल्टा उलट काम होता था कि इसके अंदर उन्होंने 2 फिल्टर लगाए हुए थे, 2 नॉच फिल्टर्स। नॉच फिल्टर क्या करते थे कि जब 100 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी आती थी तो इसको कहते थे 1 फिल्टर, इसको कहते थे 0 फिल्टर। तो जब इधर से 100 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी आती थी तो ये 1 फिल्टर होता, एक्टिवेट होता था, इसकी आउटपुट आ जाती थी 1, और जब 0 फ्रीक्वेंसी आती थी 12 हर्ट्ज की आती थी तो इसकी आउटपुट हो जाती थी 1। तो यहां से थोड़ा सा एक सर्किट बना के, आसान सर्किट था कि जब ये 1 हो तो बिट स्ट्रीम में 1 डाल दो, जब ये 0 हो तो इस बिट स्ट्रीम में 0 डाल दो, तो यही बिट स्ट्रीम यहाँ पे फिर रिकवर हो जाती थी। मैं उसके उलट डाल रहा हूँ बिकॉज टाइम इधर को जा रहा है, उधर टाइम इधर को जा रहा है। तो पहले 1 रिसीव होता था, फिर 0, फिर 1, फिर 0, फिर 1, फिर 0, 1 1 0 0। यही वाली बिट स्ट्रीम जो इधर से सेंड हुई थी वही इधर रिसीव हो जाती थी। तो दिस वाज बिट मार्शलिंग सर्किट या बिट कंट्रोल पहले। तो इस तरह ये होता था कि इधर से आपने देखे कैसा जबरदस्त सिस्टम बन गया कि इधर से आप 1 0 0 बिट स्ट्रीम भेजते थे, ये टेलीफोन इसके ऊपर ये 2 फ्रीक्वेंसीज भेजता था, उधर से रिसीव साइड पे उसको वो उन्हीं 2 फ्रीक्वेंसीज के फिल्टर लगे हुए थे, नॉच फिल्टर्स,
आप लोगों ने थोड़ा फिल्टर्स पढ़े हैं कहीं अभी के? नहीं क्यों भाई? फिल्टर पढ़े? फिल्टर का करेक्टरिस्टिक ये होता था, 100 हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी अगर आई है तो इसकी आउटपुट आ जाती थी 1, अदरवाइज कोई भी और फ्रीक्वेंसी आती थी इसको इसकी आउटपुट होती थी 0। इसकी आउटपुट आती थी 5 वोल्ट, विच वॉज रिगार्डेड एज 1। जब ये फ्रीक्वेंसी आती थी एंड दिस डिस्टेंस वॉज सो स्मॉल के 1200 वाले का जो है ना वो यहाँ पे होता था, ये 1200 1.2 के, ये 100 के थर्ड्स। तो इसके लिए ये वाला फिल्टर ऑपरेट होता था और इसके लिए ये वाला फिल्टर ऑपरेट होता था। ऑल अदर फ्रीक्वेंसीज इसकी आउटपुट जो है ना वो दोनों की 0 होती थी। So either this would be 1 or this would be 1, they both cannot be 1. When they both were 0 means no communication. So when this happened, really that is when the world of computers exploded. That was in 80s, early 80s, ki duniya ekdam explode ho gayi. Kyunki ab to computer, ek computer se aap dusre computer ko data bhej sakte the. And there was no issue के किस से कहां भेजना, दुनिया में कहीं आप किसी को कहते मैं RS-232 9600 बिट रेट पे डाटा भेज रहा हूं तो मॉडम से आप अपनी कनेक्ट कर देते थे तो ये दूसरी साइड पे उसी बिट रेट पे वो पहले अपना मॉडम सेट कर लेता था और उसको डाटा मिल जाता। तो ये चीज तो बहुत पहले डेवलप होगी अर्ली 1980s में, इस तरह से मॉडर्न के थ्रू डाटा भेजा जा सकता। इसने कमाल ही कर दिया ना, इसने एकदम से फिर वो जो आपका इंटरनेट बूम सारा वो दे आर आफ्टर दिस थिंग। सो आई रिमेंबर वन ऑफ माय फर्स्ट ड्यूरिंग माय फर्स्ट जॉब आई हैड टू डिजाइन अ सिक्योर टेलीफोन सिस्टम वेयर यू कुड सेंड secure data from anywhere into the world. So वो एक प्रोजेक्ट था किसी कंपनी के लिए, तो उसके लिए हमने फिर what did we do? We found out के एक उस जमाने में नया नाम मोटोरोला की आईसी आई थी, मोटोरोला की एक आईसी आई थी, मोटोरोला का नाम सुना होगा आपने मोटोरोला का। ये कंपनी भी कम्युनिकेशन के लिए बड़ी पुरानी कंपनी है और इंजीनियर्स इसका नाम सुनकर इंजीनियर के कान खड़े हो जाते हैं। इट वाज सच अ ब्यूटीफुल नेम फॉर अस, मोटोरोला। सो मोटोरोला वाज अ शिकागो बेस्ड कंपनी, सो उन्होंने सब आईसी इससे कम्युनिकेशन के आईसी बनाते थे, तो उन्होंने एक आईसी बनाया था एमसी के नाम से था, मुझे याद है MC44 1544 समथिंग लाइक दैट, तो इस तरह का मुझे याद है। दैट वॉज अ वेरी सिंपल आईसी, आप इधर से इसको 0 देते थे तो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी आ जाती थी वही 987 किलोहर्ट्ज या 1.2 किलोहर्ट्ज। वो कुड सी ऑन द ऑसिलोस्कोप के 0 लगाने से यहाँ पे ये फ्रीक्वेंसी आ रही। इसकी एक पिन सी जिसमें यार टीएक्स डाटा डिजिटल और इसकी एक आउटपुट सी, तो वो 1.2 किलोहर्ट्ज पे जनरेट कर। यहाँ पे अगर इस जगह अगर हम 1 देते थे तो ये वाली फ्रीक्वेंसी जो है वो 100 किलोहर्ट्ज में चली जाती। तो बाई स्विचिंग 0 1 स्विच लगा के हम ऑसिलोस्कोप पे बड़े ये मतलब ये आईसी हमें मिल गया उस जमाने में हमें तो हमें बड़ा आसानी हो गई। ये आईसी जो था इट वाज लाइक यू नो इतनी खुशी हुई जैसे आप पहले आप चाकू से या कैंची से आप काटते हो घास
और फिर आपको एक मशीन जबरदस्ती लेटेस्ट मशीन मिल जाए घास काटने के लिए. दिस वाज लाइक दैट. सो इसके बाद ये था कि ऑल यू हैड टू डू वाज के सम इस तरह की दो डिवाइसेस बना ले. इसमें ये भी था कि रिसीवर भी था, यहाँ पे टेलीफोन लगा लें आप. और यहाँ पे आपको रिसीव बिट स्ट्रीम भी मिल जाता है बोथ वे. सो सिंगल चिप इसको कहते थे, सिंगल चिप मॉडेम बाय मोटोरोला. तो इसके आगे आप टेलीफोन लगा सकते थे आराम से. इस एक डब्बे में हमने ये बना लिया और दूसरा डब्बा हम किसी को दे देते, दे सकते थे कि ये दूसरा डब्बा आप पकड़ लो, इधर से पोर्ट लगा दी और वो डब्बा आप लेके दुनिया में कहीं चले जाएं. All you had to do was to call him and send it. और इसमें ये था कि ये आपको शायद पता ही होगा कि अगर आप कोई भी डाटा ले लें, कोई भी डाटा ले लें, उसको सुलूसी वार कर दें अपनी पसंद की किसी की के साथ, कोई भी 21 बिट का या कुछ सारा डाटा ले लें, उसमें स्पेसेस भी हैं, करेक्टर्स भी हैं, कोई भी आठ नंबर की कोई लंबी सी की बना दें, उसको उसके साथ एक्सक्लूसिव वार कर दें उस डाटा को. हर 21 बिट के चंक को एक्सक्लूसिव वार करते जाएं कोई इस तरह की कोई की बना के उसके साथ. तो जो रिजल्ट डाटा आएगा, ये की आप उसको बता देते थे, तो रिसीवर एंड पे हर 21 बिट को इसी की के साथ दोबारा एक्सक्लूसिव वार करते थे, तो वही डाटा वापस आ जाता. तो इस तरह से वो एक तरह की इनक्रिप्शन भी हो जाती है. ये ऐसी इनक्रिप्शन थी तो वो ब्रेक नहीं हो सकती, अभी भी नहीं ब्रेक हो सकती. अगर आप अपने तौर पे कोई की बना के भेजें और वो रिसीवर एंड पे अगर ये रैंडम नंबर हो तो फिर तो बहुत ही अच्छी बात है. तो इस तरह से हमने एक सिस्टम डिजाइन की जिसमें डाटा सिक्योर जा सकता था दुनिया में कहीं भी. तो यहाँ पे हम डाटा आता था उसकी 21 बिट जो है माइक्रो कंट्रोलर रीड कर लेता था, उसके बाद वो उनको एक्सक्लूसिव वार करता था, उसके बाद वो डाटा भेज देता था. और बॉड रेट वाज बड़े वेरी स्मॉल 300 बिट्स पर सेकेंड. ये वाला मॉडर्न जो था ना, ये 300 बिट्स पर सेकेंड पे काम करता था. तो इसमें माइक्रो कंट्रोलर के लिए बहुत ही स्मॉल फ्रीक्वेंसी थी, इस कुड हैंडल ऑल ऑफ दिस प्रॉब्लम. तो 8051 उस जमाने में माइक्रो कंट्रोलर था, और इसके अलावा 68,000 प्रोसेसर बेस्ड भी सिस्टम बन जाते थे. तो दिस वाज ह्यूज ह्यूज काइंड ऑफ थिंग. तो यू कुड सेंड डाटा. तो लेटर ऑन वी डिस्कवर्ड, बाद में जब थ्योरी पढ़ी तो हमें पता लगा कि इसको कहते हैं FSK, फ्रीक्वेंसी शिफ्ट कीइंग मॉडल. इधर लिखा था. So then it was called FSK, frequency shift keying modem. Frequency shift keying modem. तो यानी इसको आप एक FM फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन की फॉर्म कह सकते हैं, लेकिन चूंकि इसमें दो फ्रीक्वेंसी ही होती हैं तो की शिफ्टिंग ही हो रही होती है बेसिकली, एक फ्रीक्वेंसी से दूसरी फ्रीक्वेंसी. FM में तो ये ना एनालॉग आपका एम्पलीट्यूड है, वो एनालॉग तरीके से ट्रांसमिट होता है. इसमें दो ही फ्रीक्वेंसी पे शिफ्ट होता है. 0 भेजना है तो एक फ्रीक्वेंसी, 1 भेजना था तो एक और फ्रीक्वेंसी. तो दिस वॉज कॉल्ड FSK, फ्रीक्वेंसी शिफ्ट कीइंग मॉडल. तो दिस वाज अर्लियर पार्ट. टेलीफोन आते थे टेलीफोन के साथ, ये मॉडम लगा के आप अपना कंप्यूटर कनेक्ट करते थे टेलीफोन के साथ, एंड देन यू कुड सेंड दिस डाटा ओवर द कंप्यूटर लाइन. सो दैट वाज हाउ ऑल दिस इंटरनेट काइंड ऑफ थिंग स्टार्टेड. दिस वाज द सीड ऑफ द इंटरनेट वेयर कंप्यूटर कुड कम्युनिकेट विद ईच अदर एनीवेयर इन द वर्ल्ड. देखिए कितना आसान सी चीज सोच है.
इट्स नॉट अ रॉकेट साइंस, बट किसी ने सबसे पहले इसको सोचा कि यार इस तरह से हम करते हैं, कोई तो होगा जिसने सबसे पहले सोचा होगा, मे बी मोर देन वन पर्सन, मे बी यू नो सिंगल पर्सन, समवन थॉट अबाउट मेकिंग दिस एंड दैट्स हाउ कंप्यूटर कम्युनिकेशन वाज बोर्न. लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन, पहले तो लैब में कम्युनिकेशन करते थे थ्रू पैरेलल पोर्ट और थ्रू सीरियल पोर्ट, इसके बाद तो स्काई वाज लिमिट. ऑल यू हैड टू डू वाज कि टेल द अदर एंड कि ये मैं 300 बिट रेट पे डाटा भेज रहा हूँ, अपने मॉडम को सेट करो एंड यू आर योर वे यू गो. लेकिन उसमें वो यो पैकेट नहीं था, वो पीयर टू पीयर भी उसको कह सकते हैं या पॉइंट टू पॉइंट कह सकते हैं. So it was point to point communication in the beginning. Call somebody, send your data. So any questions? We talk about this, how then this baud limit was 300 bit rate per second was a problem. So kis tarah se usko phir in logon ne increase kiya 300, wo next time baat karenge. Aaj ka lecture itne kafi hai. Mera khayal hai koi ek aadh question puche please, taaki phir hum khatam kare. Any question? Sir, in a few short words, ये repeat कर देंगे ये IC करता क्या था? बस थोड़े से words में. IC क्या करता था कि ये इसको आप इसके digital input पर zero देते थे, तो ये output frequency थी इसकी वो आती थी one kilohertz की frequency एक pin पे आपको मिलती थी. उसी pin पे अगर आप one देते थे तो उसकी पिन के ऊपर किसी एक के ऊपर 1.2 किलोहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी मिलती है. इस आईसी के साथ जाहिर है क्रिस्टल लगी होती थी और ये इंटरनल इसके ऑसिलेटर भी था जो कि क्रिस्टल के साथ सिंक्रोनाइज होता था और वो ये 1 किलो. तो ये फ्रीक्वेंसीज क्यों जनरेट करते थे ये मैंने बताया, कि आप बताएं क्यों करते थे ये फ्रीक्वेंसीज. हाँ भाई बताए ना फ्रीक्वेंसीज हुआ था शेद, आपने पूछा था जमशेद. यस सर. रोशन था, रोशन आपने पूछा. बताएं, आई एम वेरी सॉरी. हाँ बताएं कि क्यों करते थे. बेसिकली जब हम सेंड करते हैं डाटा थ्रू द बिट, मतलब बिट स्ट्रीम से, तो हमारे जो टेलीफोन है इट इज डिजाइन टू रिसीव डाटा बिटवीन 4 किलोहर्ट्ज की बैंड लिमिटेड है, और हम लोग 0-1 के दरमियान, मतलब वो एक ही सिंगल फ्रिक्वेंसी होती है, तो वी कांट डू दैट. तो नो नो 0-1 तो डीसी लेवल है ना, आपने 0 भेजना है तो कंटीन्यूअसली डीसी 0 भेज रहे हैं. So that would be, won't be able to transmit. Or 5 ones भेजने हैं तो आप continuously DC level 5 volt हैं. वो internet वो DC तो stop हो जाती है, telephone से DC जा ही नहीं सकती. Yes, so what we do is कि हमने वो बनाया हुआ है system that we have a corresponding frequency for 0 and a corresponding frequency for 1. और 0 के लिए हम एक फ्रीक्वेंसी भेज देते हैं एंड 1 के लिए दूसरी, एंड दैट्स हाउ वी कम्युनिकेट. बेसिक क्रक्स ये है कि बिकॉज़ वी कैन नॉट यूज 0 एंड 1 इन इट्स फॉर्म, तो हम उसकी जगह एक फ्रीक्वेंसी हमने सेट की है, वो यूज करते हैं. वेरी गुड, वेरी गुड. आई थिंक दैट इज द क्रस्ट ऑफ दिस. सो दिस वाज द आईसी दैट वुड डू दैट. उसकी और भी पिंस थी. It would you could actually connect directly to the telephone, dial a number, it will send the number directly, telephone number, and so it would act like a telephone. It will also दूसरी साइड से किसी ने कॉल किया तो इसपे रिंग आउटपुट होती थी जो कि एलईडी ऑन हो जाता था कि किसी ने आप कॉल कर रहा है कोई, तो रिंग एलईडी ब्लिंक करना शुरू कर देता था, तो आप जल्दी से फिर अपने इसको कहते थे कि ओके कनेक्ट, तो ये कनेक्ट हो जाता था और आपको बिट स्ट्रीम मिलना शुरू. ये बड़ा पावरफुल आईसी था, नॉट जस्ट सिंगल के आप 0 दें तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी आती थी, 1 दें तो दूसरी फ्रीक्वेंसी, ये सारा कुछ करता था. ये कॉल भी कर सकता था, कॉल रिसीव भी कर सकता था, उसमें इंडिकेटर कि ये भी कॉल आई है और कॉल जा रही है. ठीक है,
तो मेरा हाल है, एनी और क्वेश्चंस?